हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक डिवाइस के बारे में बताने वाला हूँ इस चैनल से, जिसको बोलते हैं कि मल्टी पैरामीटर पेशेंट मॉनिटर, जिसका नंबर है RSD6000। ये चाइनीज़ कंपनी का है, रोन सेडा। आप ये देख सकते हैं, ये पेशेंट क्लिनिकल मॉनिटर है। ये पोर्टेबल है, चार्ज करने के बाद 5 घंटे तक लगातार चल सकता है। बहुत ही अच्छा डिवाइस है। आप देख लें, इसमें बहुत ही इजी। और इसमें हम क्या क्या देख सकते हैं, SpO2 जो ऑक्सीजन सेचुरेशन होती है वो देख सकते हैं। हम इसमें ECG देख सकते हैं, NIBP नॉन इन्वेसिव ब्लड प्रेशर वो भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, टेम्परेचर देख सकते हैं, और रेस्पायरेशन लंग्स के बारे में भी हम देख सकते हैं। ये एक एक करके चीज़ मैं निकाल रहा हूँ, और आगे चल के मैं आपको बताऊंगा कि ये कैसे इसको हम इंस्टॉल करेंगे। ये पल्स ऑक्सीमेट्री, ये ECG की केबल्स हैं, लीड्स है, 5 लीड्स हैं। ये आप देख लें, डिफरेंट कलर्स की हैं। और इसमें हम प्रोब अटैच करेंगे। प्रोब अटैच करने के बाद ये बॉडी से लगाएंगे। बहुत ही इजी है। राइट साइड ऑफ अपर चेस्ट, लेफ्ट साइड ऑफ अपर चेस्ट, एंड ऑन द सेंटर, और राइट हाइपोकॉन्ड्रियम एंड लेफ्ट हाइपोकॉन्ड्रियम। हाँ, ये एक सिरा जो है हम डिवाइस से कनेक्ट करेंगे। ये ओपन कर रहा हूँ, पावर बटन है। रोनसेडा कंपनी का है। ये देखो, एक सिरा हम कनेक्ट कर रहे हैं इसमें। ये ECG की केबल है। अच्छा, उसके बाद आते हैं टेम्परेचर चेक करने वाला। ये लीड जो है हम डिवाइस से कनेक्ट करेंगे, और ये दूसरी जो है इससे हम टेम्परेचर चेक करेंगे स्किन पे रख के। टेम्परेचर कनेक्टर, उसके बाद हम चेक करते हैं पल्स ऑक्सीमेट्री। से हम ऑक्सीजन सेचुरेशन देखेंगे, और हार्ट रेट भी ये बताएगा। इंडेक्स फिंगर या किसी भी फिंगर में हम लगा सकते हैं। और दूसरा सिरा जो है हम अटैच करेंगे डिवाइस से, राइट साइड ऑफ डिवाइस। SpO2, ऑक्सीजन सेचुरेशन की केबल। और उसके बाद चेक करते हैं, ये जो केबल है ये असल में ब्लड प्रेशर चेक करने की है। एक सिरा हम कनेक्ट करेंगे ब्लड प्रेशर कफ से, और दूसरा सिरा हम कनेक्ट करेंगे डिवाइस से। एक बहुत बड़ी लंबी केबल है। ब्लड प्रेशर कफ जो बाजू पे लगाते हैं, 3 सेंटीमीटर अबव द एल्बो। बिल्कुल सिंपल। ये जो है इलेक्ट्रिक कनेक्शन, ये केबल असल में मैं आज इसीलिए ये बना रहा हूँ कि
ये नया डिवाइस मैंने लिया, मैंने कहा आप लोगों को इसके बारे में बता दूं। वैसे तो मैं मेडिकल की जो है वीडियोस बनाता हूं टॉपिक्स पे, तो ये भी एक मेडिकल का हिस्सा है, तो मैंने सोचा कि आप लोगों को भी बता दूं उनके बारे में। ये इलेक्ट्रिसिटी कनेक्टर चार्जर से, ये प्लग हम डायरेक्ट कनेक्ट करेंगे इलेक्ट्रिसिटी से। तो ये था आज का टॉपिक। उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी। इसके साथ हम पेशेंट मॉनिटर यूज़र मैनुअल भी आता है।